हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने लॉरियल की टोटल रिपेयर हेयर क्रीम मंगाई है जो हेयर फॉल को कंट्रोल करता है। मैंने इसके बारे में बहुत सुना था तो मैंने भी सोचा इसको ट्राई किया जाए। फ्रेंड्स, ये 365 का था मगर मुझे हाफ प्राइस में मिल गया था और मैंने इसको पर्पल पे से ऑर्डर किया था तो मुझे इसके रिज़ल्ट अच्छे लगे हैं। मैंने इसको 2 टाइम्स यूज़ करा है और इसको आप देख सकते हैं इसकी क्वांटिटी वैसे तो ये 200 ग्राम है, तो जिनके लॉन्ग हेयर होंगे उसको ये एक ही बार इस्तेमाल कर सकते। सो फ्रेंड्स, मुझे इसका रिज़ल्ट अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड शेयर विद योर फ्रेंड्स।